नमस्ते डियर फ्रेंड्स। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अचूक घरेलू उपाय लेके आई हूँ। खांसी बच्चों हो या बड़ों, सबके लिए बहुत ही ध्यान से देखिएगा और बहुत ही समझकर तब उपाय करिएगा। चलिए देखते हैं कैसे तैयार होता है हमारा ये घरेलू उपाय, खांसी का रामबाण। दोस्तों, एक बात है कि आप लोग एक एक प्रोसेस बहुत ही ध्यान से देखिएगा और बहुत ही ध्यानपूर्वक उसे बनाइएगा, क्योंकि ज़रा सी भी गलती, ज़रा सी भी लापरवाही आपको उल्टी भारी पड़ सकती है। इसलिए प्लीज़ इसमें लापरवाही मत करिएगा। बच्चों का अलग ही ट्रीटमेंट है और बड़ों का अलग है। ये उपाय आपको काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा, लेकिन आप अगर जैसा बताया है वैसा ही करेंगे तब। हाँ, वीडियो देखने के पहले सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि आपको मेरे सारे वीडियोस हमेशा टाइम पर मिलते रहें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। एक लाइक ज़रूर करिएगा अगर पसंद आए तो। धन्यवाद। ये मैंने डाबर हनी लिया है। डाबर हनी को 1 चम्मच निकालकर ये आप साल भर के अंदर के बच्चों के ऊपर ये यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा खांसी आए तब इसमें थोड़ा सा आप इसे प्लेट में निकाल लें। उसके बाद इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक ऐड करें। अच्छे से इसे मिला लें। ये उपाय साल भर के ऊपर के बच्चों पर बिल्कुल भी असर नहीं करेगा। इसे हल्का सा गुनगुना कर लें। हल्का गुनगुना करने के बाद जब ये हमारा हल्का गुनगुना हो जाए तब इसे हम बच्चों को वैसे चटा दें। और ये उपाय 10 साल भर से ऊपर के बच्चों से 10-15 साल तक के बच्चों के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। आप तावा लोहे का लें, लोहे के ही बर्तन में यूज़ करें इसे। लोहे के बर्तन में 10 लौंग, 7-8 काली मिर्च लेकर आप उसे हल्का भून लें। ये देखिए, हमने इसे तावे पर रख दिया है। अब हम इसे अच्छे से गरम कर लेंगे। जब ये हमारा अच्छे से गरम हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, कोई भी प्रोसेस इधर उधर नहीं करिएगा। ये आप साल भर तक के बच्चों को बिल्कुल नहीं दे सकते हैं, साल भर से ऊपर के बच्चों को दें। ये हमारा हो गया है गरम। अब हम इसे निकाल लेंगे। और इसे हम इसमें डालकर, आपके पास सिल हो सिल में पीस सकते हैं। इसे हम अच्छे से कूट लेंगे। ये 15 साल तक के बच्चों पर आप यूज़ कर सकते हैं। 1 चम्मच शहद में आप इसे डाल दीजिए। एक चम्मच शहद में आप इसे डालकर आधा डालकर और इसे अच्छे से मिला लीजिए। और फिर आप 1 गिलास गुनगुने पानी को पहले पी लें, उसके बाद इसे आप यूज़ करें। इसको यूज़ करने के बाद आप पानी नहीं पिएं। अब हम बड़ों का बनाते हैं। बड़ों को अगर खांसी बहुत ज़्यादा आ रही हो तो आप ये ट्रीटमेंट ज़रूर उपाय करें, बहुत आराम देगा। आप 1 चम्मच शहद में काली मिर्च और लौंग जो हमने भुना था वो डालें और थोड़ी सी माइनर सी टर्मरिक डालें और उसे अच्छे से मिला लें। और मिला करके इसे आप खा लें। इसके बाद पानी ना पिएं, आधे घंटे तक पानी ना पिएं। तो हाँ, कैसा लगा हमारा वीडियो? अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। चलते हैं, फिर अगले वीडियो के साथ मिलेंगे। नमस्कार।